आप एक अच्छे क्रेन ऑपरेटर है और आपके पास काम का अच्छा एक्सपीरियंस है, गल्फ कंट्री जाना चाहते हैं, वो भी अच्छी सैलरी में, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पर आए हैं। तो ये वीडियो पूरा देखें और अपने उन दोस्तों रिश्तेदारों को शेयर करें जो गल्फ कंट्री जाना चाहते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम, आज मैं रिक्वायरमेंट लेके आई हूँ कतर के लिए। इसमें रिक्वायरमेंट होने वाली है मोबाइल क्रेन ऑपरेटर की, जिसमें सैलरी होने वाली है 2800 कतरी रियाल प्लस ओवर टाइम। तो बिल्कुल भी देर ना करें, दिए हुए नंबर पर और ईमेल पे अपना डाटा, अपनी सीवी मेल करें और इसी तरीके की जॉब्स की वीडियो के लिए हमारे पेज को फॉलो करें, लाइक करें, शेयर करें और अगर आपको किसी भी काम में गल्फ कंट्री जाना है तो हमारी वीडियोस पर कमेंट करें। थैंक यू।